नमस्कार, अढ़ाई का अड्डा में आपका बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका पाठक। छिंदवाड़ा में जहरीले कफ सिरप पीने से आज एक बच्चा काल के गाल में समा गया। किडनी फेल होने से उसकी सांसें थम गई और इसी के साथ मासूमों की संख्या अब 16 हो गई है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की सख्ती के बाद एक्शन का दौर चल रहा है। कल ड्रग इंस्पेक्टर पर कार्रवाई हुई तो आज प्रदेश में ड्रग इंस्पेक्टर एक्टिव मोड में नजर आए। मेडिकल स्टोर पर छापेमारी करते दिखाई दिए। तो उधर बच्चों की मौत के मामले में सियासत गर्मा गई है, लेकिन इस बीच सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है और मामले की जांच राष्ट्रीय न्यायिक आयोग या फिर सीबीआई के जरिए विशेषज्ञों की समिति से कराए जाने की मांग की गई है। तो एक और बच्चे की मौत, मेडिकल स्टोर पर छापेमारी। अब तक छिंदवाड़ा में 16 बच्चों की मौत हो गई है। मामला कोर्ट तक पहुंच चुका है। सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका लगाई गई है कफ सिरप को लेकर और यह मांग की गई है कि सीबीआई इसकी जांच करे और एक समिति बनाई जाए या वो इस पूरे मामले में जांच करे। तो अब तक क्या हुआ है कफ सिरप के मामले में, ये हम आपको बताते हैं। इसके अलावा ये भी बताते हैं कि कहां कितनी मौत हुई है। छिंदवाड़ा में अब तक 16 बच्चों की जान जा चुकी है। जांच में 2 और कफ सिरप जहरीले निकले हैं। 2 और कफ सिरप के नाम भी आ गए हैं। सिरप में तय मात्रा से भी ज्यादा केमिकल के होने की जानकारी मिल रही है। इसके अलावा अब यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक क्योंकि पहुंच चुका है, सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है। परासिया में पीड़ित परिवार वालों से मुख्यमंत्री मिले हैं। इतना ही नहीं, छिंदवाड़ा जबलपुर के ड्रग इंस्पेक्टर को सस्पेंड कर दिया गया है। छापेमारी चल रही है। खाद्य डिप्टी डायरेक्टर पर भी गाज गिरी है। इसके अलावा डायरेक्टर शोभित कोष्टा को सस्पेंड कर दिया गया है। तो अब तक का अपडेट है ये। तो कफ सिरप कांड कैसे हुआ? कफ सिरप पीने के बाद तबीयत बिगड़ी, बच्चों को खांसी हो रही थी, बच्चों ने खांसी पर कफ सिरप पिया था। किडनी फेल होने की वजह से अब तक 16 बच्चों की मौत हो गई। ये समझिए कि आखिर मौत कैसे हो रही है, कफ सिरप मामला पूरा क्या है, इसे समझना बहुत जरूरी है। कैसे हुआ? यहाँ पर किडनी फेल होने की शिकायतें बच्चों में मिल रही हैं। कफ सिरप कांड, अब तक क्या एक्शन लिया गया? तो 4 अक्टूबर से इसे समझिए कहां किसके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई और कौन कौन अब तक सस्पेंड हो चुका है। एक डॉक्टर, एक फार्मासिस्ट को सस्पेंड कर दिया गया। इसके अलावा एसआईटी ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार भी किया है इस मामले में, जिन्होंने प्रिस्क्राइब किया था एक कफ सिरप को एक बच्चे के लिए। और वो कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप जो है वो उन्होंने प्रिस्क्राइब किया था, जिसमें कि जरूरत से ज्यादा मात्रा में केमिकल के होने की जानकारी मिली है। बीएमओ डॉक्टर अंकित सल्लाम को और डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ एफआईआर भी हुई है। तो ये अब तक जो एक्शन है वो लिया गया है और मुख्यमंत्री की तरफ से लगातार पीड़ित परिवार से मुलाकात की गई और मुख्यमंत्री की तरफ से एक्शन लेने की बात सामने आई है। तो कफ सिरप कांड के बाद एक्शन में ड्रग विभाग भी नजर आ रहा है। भोपाल के दवा बाजार में ड्रग विभाग ने छापेमारी की और रेस्पीफ्रेस डी और रेस्पीफ्रेस ANF सिरप जब्त किया गया है। सैंपल के लिए 10 बोतल को सील कर दिया गया। 80 बोतल को भी अपने साथ टीम लेकर गई है। जांच रिपोर्ट आने तक बिक्री पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। अमानक कफ सिरप पीने से हुई बच्चों की मौत के बाद अब स्वास्थ्य विभाग पूरी तरीके से अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के अन्य जिलों में लगातार जो है वो छापामार कार्रवाई की जा रही है। जो प्रतिबंधित जो कफ सिरप हैं उनको यहां पर जब्त किया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि कल देर शाम जिन 2 कफ सिरप को मध्य प्रदेश में अमानक करार दिया गया है उनको यहां पर जब्त किया गया है और आप देख सकते हैं कि ये उसी कंपनी के ये कफ सिरप है और यहाँ पर जो है वो मिले थे। और आप अब से कुछ देर पहले टीम यहाँ पहुंची थी, टीम ने इन जो सैंपल लिए हैं उसके अलावा जो यहाँ पर सिरप थे उनको जब्त भी किया है। तो देखिए, निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश में अब जिस तरीके से ताबड़तोड़ कार्रवाइयां देखने को मिल रही हैं कि जिस तरीके से 3 कंपनियों के कफ सिरप को सरकार ने बैन किया, उसके बाद आप देख सकते हैं कि दोनों जो है वो सैंपल के लिए इससे यहाँ से दोनों ही कंपनियों के जो ब्रांड हैं उनको यहाँ से सैंपल लिया गया है, उसकी जांच कराई जाएगी। हालांकि पहले जो सैंपल हुए हैं क्योंकि इन्हीं कंपनियों के जो सिरप थे उनको कल बैन किया गया था और उन्हीं कंपनी के दूसरे अन्य सिरप हैं, ये भी कफ सिरप है, इनके सैंपल भी लिए गए हैं ताकि ये जांच हो सके कि क्या ये अमानक है या ये सही है। फिलहाल देखिए, लगातार पूरे भोपाल की बात करूं या पूरे मध्य प्रदेश में लगातार इस तरह की छापामार कार्रवाइयां लगातार की जा रही हैं ताकि जो अमानक दवाएं मार्केट में बिक रही हैं उनको जो है वो जनता तक जाने से
रोका जा सके। कैमरामैन रजत तंवर के साथ शैलेंद्र न्यूज 18 भोपाल। तो छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत के बाद दमोह में भी प्रशासन अलर्ट मोड पर है। प्रशासन और औषधि विभाग के साथ पुलिस टीम ने यहां पर थोक दवा विक्रेताओं की दुकान और गोदामों पर छापेमारी की। हालांकि यहां प्रतिबंधित कफ सिरप नहीं मिला, लेकिन कुछ और सिरप मिले हैं जिसे जब्त कर जांच के लिए भेज दिया गया है। तो अभी फिलहाल आपको बता दें कि लगातार जांच की जा रही है और छापेमारी का सिलसिला चल रहा है। जहां भी इस तरह के सिरप मिल रहे हैं उस मेडिकल स्टोर को ही सील कर दिया जा रहा है। रिटेल विक्रेता, इसके अलावा जो हमारे नर्सिंग होम है जो कि डायरेक्टली सप्लाई मंगाते हैं निजी कंपनियों से, इसके अलावा हमारी सरकारी सप्लाई आती है, इसके अलावा जो पीडियाट्रिशियंस प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं, हमारे सरकारी डॉक्टर जो प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं, इन सभी के लिए, और ड्रग इंस्पेक्टर हमें, इन सभी के लिए हम लोग प्रॉपर गाइडलाइन आज जारी कर रहे हैं। हमारे निर्णय लिया है कि सबके लिए अलग अलग गाइडलाइन जारी करके हम अपने यहाँ से सबको निर्देश जारी करेंगे कि इन गाइडलाइंस को पूरी तरह से फॉलो किया जाए। और ऋषु नायडू हमारे साथ जुड़ेंगे थोड़ी ही देर में और मिथिलेश भी हमारे साथ जुड़ेंगे। तो अभी मौजूद समय कफ सिरप को लेकर ग्राउंड जीरो पर क्या हालात है ये हमारे संवाददाता बताएंगे। सीधे उनका रुख करते हैं और परिचय करा देती हूँ मैं आपका। बैतूल से ऋषु नायडू हमारे साथ जुड़ गए हैं और हमारे साथ छिंदवाड़ा से राजेश करमेले हमारे साथ, भोपाल से शैलेंद्र भदौरिया हमारे साथ जुड़ गए हैं और मिथिलेश गुप्ता इंदौर से हमारे साथ थोड़ी ही देर में जुड़ जाएंगे। ऋषु नायडू, सबसे पहले बैतूल में क्या हालात है और किस तरीके से विभाग की तरफ से कार्रवाई की जा रही है, क्या अपडेट? ये बच्चों की मौत का सिलसिला सामने आया है तब से बैतूल में भी 2 बच्चों की मौत रिपोर्ट की गई है। इसके बाद जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी हैं उन्होंने जांच दल बना के जितने भी मेडिकल स्टोर हैं, जो स्टॉकिस्ट हैं, उनके स्टॉक की जांच करने के लिए टीमें रवाना की है। और उनका ये कहना है कि जहां पर भी इस तरह के कोई कफ सिरप मिल रहे हैं, सैंपलिंग के लिए भी कुछ सिरप जब्त किए जा रहे हैं। लेकिन एक दूसरा मामला भी सामने आया है। बैतूल में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने डॉक्टर प्रवीण सोनी के पक्ष में प्रशासन को ज्ञापन सौंपा है और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के एक सदस्य भी हमारे साथ खड़े हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। सर, आप लोगों ने डॉक्टर प्रवीण सोनी के पक्ष में ज्ञापन दिया है, क्या कहना है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन? देखिए, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन अपना स्टैंड यह रखना चाहता है कि डॉक्टर प्रवीण सोनी की जो गिरफ्तारी हुई है वो एकदम ही अनुचित और असंवैधानिक है। डॉक्टर सिर्फ दवाइयाँ प्रिस्क्राइब करता है, ना तो वो निर्माता है ना विक्रेता है, ना ही वो दवाई की गुणवत्ता पे कोई कंट्रोल रखता है, ना ही उसकी सप्लाई चेन पे कोई उसका नियंत्रण होता है। जब भी कोई दवाई मार्केट में आती है जिससे डॉक्टर लिखता है वो पूरे एक चेन के थ्रू पास होकर आती है। फैक्ट्री से मैन्युफैक्चरिंग होता है, उसका उसको ड्रग लाइसेंस मिलता है। सर, जो अब कफ सिरप लिखने में क्या दिक्कतें आएंगी इस तरह से? देखिए, कफ सिरप लिखने से थोड़ा उसका मन में घबराहट होती है, क्योंकि पेशेंट और उनके परिजनों के मन में भी थोड़ी सी घबराहट हो गई है ये सब चीज़ देखते हुए, तो खुद भी थोड़ा हिचकिचाते हैं और डॉक्टर भी सोचते हैं कि पता नहीं जो हम लिख रहे हैं वो कितना सुरक्षित है, क्योंकि उन्हें इसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है और इसलिए उन्हें थोड़ा सा डर और असुरक्षा और भय महसूस होता है। इसके लिए आप लोगों ने ज्ञापन भी दिया है? इसलिए हमने ज्ञापन दिया है, कलेक्टर महोदय को ज्ञापन दिया है और हमने प्रेस नोट भी जारी किया है और इस घटना के पर अपना विरोध। तो आपने देखा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने भी अपना विरोध जताया। उनका कहना है कि डॉक्टर का काम जो होता है दवा लिखने का होता है। हालांकि प्रशासन और जो स्वास्थ्य विभाग है वो अभी अपनी पूरी जांच पूरी ताकत से कर रहा है और जहां पर भी इस तरह के कोई सिरप पाए जा रहे हैं उन्हें सैंपलिंग के लिए रखा जा रहा है। जिन 2 बच्चों की मौत दर्ज की गई है उनके परिजनों के बयान लिए गए हैं, उनके पास जो चिकित्सा से जुड़ा पूरा रिकॉर्ड था उसे जब्त किया गया है। इस मामले की जांच चल रही है। एक बच्चा जो और है आमला ब्लॉक ठीक है ऋषु, आप वहां पर बने रहिए। राजेश करमेले भी हमारे साथ जुड़े छिंदवाड़ा से। छिंदवाड़ा में राजेश, अब तक सबसे ज्यादा मौत हुई है और 16 बच्चों की जान जा चुकी है। वहां पर कितना एक्टिव है विभाग, वहां पर क्या हलचल इस वक्त? लगातार मौतों का सिलसिला चल रहा है। आज एक बच्चे ने 10 का अंतिम संस्कार कर दिया गया, आंकड़ा 16 तक पहुंच गया। ड्रग विभाग, चिकित्सा विभाग लगातार सतर्कता बरत रहा है। सारे मेडिकल स्टोर जो मेरे पीछे तरफ आप देख रहे हैं उनको निर्देश मिल चुके हैं कि कहीं से उस सिरप को नहीं रखेंगे जो सिरप बैन किया गया। हम इनसे बात करेंगे। क्या आप ये बताइए, जो सिरप है खासतौर पे कोल्ड ड्रिंक और दूसरे, उनको क्या बैन किया गया है? कौन कौन से सिरप है और क्या आपकी तरफ से क्या उनको निर्देश आपको मिले हैं? ये तो ऊपर से पूरे बैन हो गया सरकार की तरफ से, कोल्ड ड्रिंक सिरप और नेस्टो डी है। बाकी यहाँ तो अवेलेबल हुए नहीं छिंदवाड़ा में, मतलब ये तो कोई डॉक्टर लिखता नहीं। ये जो मौतें हुई हैं उसके बाद समझ में आ रहा है आपको क्यों वही तो कारण था तब से? हाँ, अब तो मतलब पूरा वो जांच में तो यही पकड़ा है कि
जांच का मतलब मोटे तो उसे देखिए यहाँ पे जो मेरे पीछे तरफ 3 मेडिकल शॉप है, हमने तीनों मेडिकल शॉप से बात भी की है इसके पहले। एक मेडिकल शॉप और है, इनके पास भी वो कफ सिरप है या नहीं हम बात करते। कफ सिरप को लेकर क्या जानकारी है आपके पास? नहीं है बात। अभी जो बेन प्रोडक्ट आया है कफ सिरप उसमें कहा गया है कि इसकी मात्रा अधिक करेंगे तो हमारे पास नहीं है। अच्छा, कफ सिरप को लेकर दहशत नजर आ रही है। देखिए ये खरीदार जो है कफ वो भी सिरप जा का रहे हैं, मामला तो है कहीं ना ये यहाँ कहीं पर उनके मन कहीं में भी इस चीज को लेकर दहशत जरूर है कि कहीं उनके हाथ कोई गलत कफ सिरप ना लग जाए, राजेश। और इसको लेकर अब मेडिकल स्टोर्स भी बहुत ज्यादा एक्टिव हो चुके हैं। जितने भी वहां पर संचालक है मेडिकल स्टोर के, वो भी इसका ध्यान रख रहे हैं। भोपाल का रुख करूंगी मैं, शैलेंद्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शैलेंद्र, भोपाल में वहां पर विभाग के कई अधिकारी पहुंचे और उन्होंने बाकायदा वहां पर जांच पड़ताल की, छापेमारी की गई कई सारे मेडिकल स्टोर्स पर। लेकिन अब लोगों के बीच में एक डर का माहौल नजर तो जरूर आ रहा है कफ सिरप्स को लेकर, और इसी के साथ वो जागरूक भी हो रहे हैं। जी बिल्कुल निश्चित तौर पर देखिए, जिस तरीके से राजधानी भोपाल में अब ताबड़तोड़ कार्रवाइयां देखने को मिल रही हैं, जिस तरीके से दवा बाजार और यहाँ जिस मेडिकल स्टोर पर अभी भी मौजूद हूँ, यहाँ भी अब से कुछ देर पहले टीम पहुंची थी और जो कफ सिरप है उनके सैंपल लेकर गई है। आप तस्वीरों में जो देख पा रहे हो ये हेल्थ प्लस जो सिरप है, और इसके अलावा एक दूसरा और जो सिरप मिल्क नाम से जो सिरप आता है, ये कप सिरप है, इनके सैंपल यहाँ पर लिए गए। इसके पहले दवा बाजार में हमने देखा कि वहाँ पर भी सैंपल ये लिए गए। तो सीधे तौर पर जो कप सिरप मार्केट में आ रहे हैं उन सब की सैंपलिंग जो है वो अब शुरू कर दी है। जो दुकानदार है उनसे हम बात करने का प्रयास करेंगे। सर, अब से पहले कुछ देर पहले टीम आई थी, क्या कुछ जानकारी ली है? तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो टीम पहुंची थी और यहाँ पर जो है वो यहाँ पर सैंपलिंग की कार्रवाई की है। सर, एक मिनट जानने की कोशिश करेंगे, अब से पहले कुछ देर पहले टीम आई थी, किस तरह की सैंपलिंग और क्या एहतियात देकर गई थी? मैम सारी सैम्पलिंग करके जा रही हैं कि किस दुकानों पे कौन को उस फॉर्मुलेशन में कौन से सिरप अवेलेबल हैं, कौन से नहीं हैं। जो छिंदवाड़ा में कोल्ड ड्रिफ्ट पाई गई है वो भोपाल में शायद उसकी सप्लाई ही नहीं है अवेलेबल, लेकिन हाँ फिर भी उन्हें एहतियातन तौर पे जो हमारे पास स्टॉक रखा है उसमें से कुछ सैंपल लेके गई हैं वो। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि बगैर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के कोई दवाई न दे, इस तरह के निर्देश भी बिल्कुल। ये तो पहले से ही है और अभी और स्ट्रिक्ट कर दिया गया है कि इस चीज़ को बगैर प्रिस्क्रिप्शन के देना ही नहीं है। और 4 साल से नीचे के बच्चों को, 4 साल से ऊपर के बच्चों को अभी किसी को नहीं, सिर्फ जो प्रिस्क्रिप्शन पे डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर रहा है आपको, उसके अलावा कोई दवा नहीं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो सैंपलिंग की कार्रवाई लगातार जारी है और उसके बाद तमाम हिदायतें जो है वो दी जा रही हैं कि जो परिजन यहाँ पर आते हैं, अगर बच्चे की जो अपने दवाई लेने के लिए, तो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही दवाई दें और उसके बाद बिल्कुल। और एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर जो मेडिकल स्टोर संचालक है वो कहते नजर आए कि ये तो पहले से ही था कि बिना प्रिस्क्राइब किए हुए डॉक्टर के कोई मेडिसिन नहीं लेना चाहिए। खासतौर पर जब बच्चा 2 साल से भी कम उम्र का है, तब तो उसके ऑर्गन्स कितने ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। ऐसे में ये परिवार के लोगों को ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। शैलेंद्र, मैं दोबारा आपके पास आऊँगी। मिथिलेश हमारे साथ जुड़े हैं इंदौर से। मिथिलेश, इंदौर में क्या हलचल और क्या अब लोग अलर्ट नज़र आ रहे हैं कफ सिरप्स को लेकर? देखिए, अगर इंदौर की बात की जाए तो इंदौर के कलेक्टर सीओ वर्मा हैं, जिन्होंने निर्देश दे दिया है कि अब शिशु रोग विशेषज्ञ यानी बच्चों के जो डॉक्टर हैं वो कौन सी कफ सिरप लिख रहे हैं, इसकी पूरी रिपोर्ट कार्ड तैयार करना होगा। सीएमएचओ को उन्होंने निर्देश दिया है मॉनिटरिंग करने के लिए कि इंदौर में जितने भी शिशु रोग विशेषज्ञ हैं वो कौन सी कफ सिरप लिख रहे हैं, कब कब दी गई है और बाजार के अंदर इस वक्त कौन कौन सी कफ सिरप अवेलेबल है, इसका पूरा एक रिपोर्ट कार्ड तैयार करना है। और उन्होंने साफ साफ कह दिया अगर कहीं कोई लापरवाही मिली, यहीं कहीं कोई बड़ी चूक हुई तो सीधे गिरफ्तार करके जेल भेजेंगे। फिलहाल इस वक्त हम दवा बाजार में मौजूद हैं और इंदौर का दवा बाजार प्रदेश के सबसे बड़े दवा बाजार में से एक है। एक इस वक्त मेडिकल स्टोर मौजूद है। लगातार ड्रग्स इंस्पेक्टर आ रहे हैं, कुछ देर पहले आपके अभी आए थे। जी, अभी भी आए थे और लगातार चेकिंग हो रही है। सिरप के बारे में पूछ रहे हैं, अभी भी आए हुए और सभी जगह जांचें चल रही है और स्ट्रिक्ट निर्देश भी दे रखे हैं कि अगर कभी मिली तो कुछ भी एक्शन लेंगे। कुछ भी एक्शन लेंगे। हाँ, सीधा लाइसेंस कैंसिल करेंगे। लगातार एक बड़ी सख्ती देखने को मिल रही है। अभी उनकी टीम गई है यहीं से, सामने से, मेरे सामने से गई। एक कप सिरप पे ध्यान दिया जा रहा है, कौन से कप सिरप कहाँ पे है। खासतौर पे क्या गुजरात से जो कप सिरप आ रही है या तमिलनाडु ऐसे जो कप सिरप है वहाँ से जो बन के आ रही है उस पर इस वक्त ज्यादा सख्ती नजर आ रही है। हाँ, बिल्कुल की जा रही है यहाँ पर।
क्या कुछ निर्देश दिए जा रहे हैं ड्रग्स इंस्पेक्टर के द्वारा आप लोगों को? वही जो सायराबोन बैन कर दी है वो रखने की नहीं रखना है। ये अच्छा, दवा बाजार में क्या वो कोल्ड ड्रिप सिरप नहीं आया था यहाँ पे कोई इसकी वो बेस्ट? तो नहीं आया, वो यहाँ पर कोई नहीं आया था। वहाँ तो नहीं आया। तो फिलहाल देखिए इस वक्त दवा बाजार में मौजूद हैं, लगातार अब ड्रग्स जो इंस्पेक्टर हैं वो दवा बाजार पहुंच रहे हैं। एक लेकिन मेडिकल शैलेंद्र, स्टोर आप के भी पास जहां पर जाकर मौजूद इस थे बात की जरूर रिपोर्ट तैयार की मेडिकल जा रही है। संचालक से ये पूछिए कि कई परिवार के ऐसे लोग हैं जो यहाँ पर डायरेक्टली आते हैं और सिम्टम्स बताते हैं और सीधा दवाई खरीद कर ले जाते हैं। ऐसे में उनके लिए भी तो परेशानी होती होगी कि जब वो बीमारी को समझ नहीं पा रहे तो हाँ वो सोचते कि चलो यही सिरप दे देते हैं, तो उनके लिए भी एक तरह से प्रॉब्लम है ये। बड़े शहरों में तो कम, लेकिन छोटे शहरों में एक आम धारणा होती है कि सर्दी खांसी जुकाम अगर है तो सीधे मेडिकल पर जाइए और वहां से दवाइयां ले लीजिए, और यही कारण है कि इस तरह की घटनाएं सामने आती है। हालांकि छिंदवाड़ा के मामले में बात करूं तो बाकायदा डॉक्टर की तरफ से वो दवाइयां प्रेस्क्राइब की गई थी और उसके बाद ही मेडिकल स्टोर्स में दी गई थी। ये बात आपने बिल्कुल ठीक कही कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो सीधे मेडिकल स्टोर पर पहुंचते हैं और प्रिस्क्राइब करने के लिए कहते हैं, लेकिन अधिकांश जो, अगर मैं दवा बाजार के जो अध्यक्ष हैं उनसे भी मेरी अब से कुछ देर पहले बात हुई, उनका भी यही कहना है कि बगैर प्रिस्क्रिप्शन के दवाई नहीं देने के निर्देश साफ तौर पर दिए भी गए हैं। मेडिकल स्टोर संचालक है, उनसे भी जानेंगे। सर, कई बार तो ये होता होगा कि लोग आते होंगे और जिद करते होंगे कि भाई सर्दी खांसी जुकाम है तो दवाई तो दे दो, दवाई देने में क्या दिक्कत है? जी बिल्कुल कहते हैं लोग हम पे प्रेशराइज भी करते हैं कि आप तो हमें दे दीजिए, हम आगे वो हमारी लुकआउट है कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। लेकिन कई बार हमें बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है कि भैया आप प्रिस्क्रिप्शन लेके आइए। लोग जिद करने लगते हैं, कंप्लेंट करने की धमकी देने लगते हैं कि नहीं आप हमें दवा टाइम पे प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, ऐसा वैसा। लेकिन हम तो नियम से बंधे हुए हैं, हमें क्या करें। तो आप देख सकते हैं कि जो भोपाल के जो संचालक हैं वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि जो नियम है उसके अनुसार दवाई देते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कई लोग ऐसे हैं जो लगातार इस बात को जिद करते हैं कि उनको दवाई दे दीजिए। उनको पता है कौन सी दवाई लेनी है कौन सी नहीं लेनी है, और यही जाने अनजाने में आपकी लापरवाही जो है वो आपकी जान पर भारी पड़ जाती है। और यही कारण है कि लगातार दवा बाजार अध्यक्ष हो या तमाम जो अधिकारी है वो लगातार इस बात की तरफ लोगों को सलाह दे रहे हैं कि बगैर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के कोई दवाई ना लें। यहाँ तक कि देखिए जो सिरप के बारे में जो जानकारी मिली है उसके बारे में दवा बाजार के अध्यक्ष जो है उनका कहना है कि देखिए जब दवाई निर्माण होता है तो उसके लिए बाकायदा उस कंपनी में क्वालिटी कंट्रोलर होता है, और अगर वो अपना काम ढंग से नहीं करेगा तो निश्चित तौर पर दवाई में जो मात्रा है वो गड़बड़ा सकती है, जो मरीज की जान भी ले सकती है। हालांकि देखिए सीधे तौर पर वो कह रहे हैं कि इसमें दवा विक्रेता का कोई बड़ा रोल नहीं होता है, जो आता है जो लिखा होता है उसी के आधार से वो लोगों को उपलब्ध कराते हैं। ठीक है, मेरे साथ छिंदवाड़ा से राजेश भी क्योंकि जुड़े हुए हैं, और छिंदवाड़ा से जितने मामले सामने आए हैं वो वाकई में बहुत चिंताजनक है। सीधे 16 बच्चों की मौत होना ये कोई कम आंकड़ा नहीं है। राजेश, ऐसे में छिंदवाड़ा में अब जनता कितने एक्टिव और कितनी जागरूक नजर आ रही है इतने मामले के सामने आने के बाद? आपसे जल्दी से एक रिएक्शन। इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है राजेश, एक बड़ी खबर आ रही है, वो मैं बता दूं दर्शकों को। कोल्ड ड्रिप कफ सिरप को लेकर तमिलनाडु के कांचीपुरम दवा फैक्ट्री बंद कर दी गई है। श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स फैक्ट्री को बंद कर दिया गया है। कोल्ड ड्रिप कफ सिरप ये कंपनी बनाती है। बड़ी खबर ये है, तमिलनाडु के कांचीपुरम दवा फैक्ट्री को बंद कर दी गई है, और ये जो है फैक्ट्री कोल्ड ड्रिप कफ सिरप बनाती है। कोल्ड ड्रिप से ही पहले मौत के मामले सामने आए, उसके बाद 2 और सिरप के नाम सामने आए, रेसिपी फ्रेश जिसका नाम बताया जा रहा है, और अब कोल्ड ड्रिप कफ सिरप कंपनी बनाने वाली फैक्ट्री को बंद कर दिया गया है तमिलनाडु के कांचीपुरम में। बड़ी खबर ये आ रही है। ऋषु नायडू हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं कोल्ड ड्रिप को लेकर क्योंकि जानकारी मिल रही है। ऐसे में ऋषु, बैतूल में जनता कितनी जागरूक है? कफ सिरप्स के मामले जो लगातार सामने आ रहे थे, इनके मौत के मामले जो सामने आ रहे थे लगातार, अब वहां की जनता क्या कह रही है? कितनी एक्टिव अब हो चुकी है जनता? जी देखिए, यहाँ जो कफ सिरप से 2 बच्चों की मौत हुई उसके बाद में काफ़ी दहशत का माहौल है। स्वास्थ्य विभाग ने एक एडवाइजरी भी जारी की है कि जब तक किसी रजिस्टर्ड फिजिशियन का पर्चा लेकर लोग नहीं जाएंगे तब तक जो केमिस्ट हैं उनको किसी भी तरह की कोई दवाई न दें जिसमें कफ सिरप और अन्य दवाइयाँ भी शामिल है, क्योंकि बिना प्रिस्क्रिप्शन के अगर दवाई ली जाती है तो न सिर्फ कफ सिरप बल्कि और भी कई दवाइयाँ हैं जिनके साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं।
जब जो 2 बच्चों की मौत हुई है इसके बाद में यहाँ दहशत का माहौल है। लेकिन एक सबसे बड़ी समस्या ये बनी हुई है कि शहर में तो लोग जागरूक हैं, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में जो मेडिकल स्टोर्स हैं वहाँ ग्रामीण इलाके के लोग इतने जागरूक नहीं हैं। वो अभी भी मेडिकल स्टोर पर जाके बिल्कुल, तो ये बहुत जरूरी है कि चाहे वो अर्बन एरिया हो चाहे वो रूरल एरिया हो, दोनों ही जगह जनता जागरूक रहे। राजेश भी मेरे साथ जुड़े हुए। राजेश, आप अपना जवाब दीजिए। ये जो सामने आ रहे हैं, हमारे यहाँ से छिंदवाड़ा जिले के आसपास आदिवासी इलाके, परासी और आसपास तामिया खासतौर पर ये आदिवासी इलाका है। यहाँ पर स्वास्थ्य सेवाएं बेहद लचर है। आदिवासी लोगों का जो है वो छोला छाट डॉक्टरों से इलाज करा लेते हैं, और इस तरीके के मामले में एक नया पहलू भी सामने आया है। ये जो कफ सिरप है, इसको लेकर के पूरे जिले में दहशत का माहौल है। हालात तो ये हो गए हैं कि सर्दी खांसी होने पर लोग कफ सिरप लेना से भी गुरेज कर रहे हैं, घरेलू नुस्खे अपनाने की बात कह रहे हैं। यानी साफ तौर पे कहा जा सकता है कि कफ सिरप की दहशत इस कदर फैल रही है कि छोटे छोटे बच्चों को, जो परिवार के लोग हैं, वो कफ सिरप लेने और देने से कतराने लगे। जी बिल्कुल, और इंदौर से मिथिलेश भी क्योंकि मेरे साथ जुड़े हुए हैं। इंदौर, मिथिलेश में अब धीरे धीरे क्योंकि लोग जागरूक हो रहे हैं, और सबसे ज़्यादा अभी राजेश से भी और ऋषु से भी यही बात हो रही थी कि सिटी एरियाज में तो फिर भी जनता जागरूक ही है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इमरजेंसी की वजह से कई लोग डायरेक्ट मेडिकल स्टोर का रुख करते हैं। मेडिकल स्टोर वाले कितना समझ पा रहे हैं न्यू एडवाइजरी को? आज बिल्कुल सीधे मध्य प्रदेश केमिस्ट एसोसिएशन के वाइस प्रेसिडेंट है धर्मेंद्र कोठारी, उन्हीं से बातचीत करते हैं। सख्ती शुरू की गई है, लेकिन अधिकांश समय ये देखा जाता है कि लोग बिना पर्ची के आते हैं, सीधा सर्दी जुकाम है कफ की सिरप लेके चले जाते हैं। और जिस तरीके से सख्ती शुरू की गई है, आप लोग इस सब चीज़ों को कितना बेहतर समझ पा रहे हैं, और क्या लगता है कि किन किन दवाइयों को अभी तक बैन किया गया है और कहाँ पर कुछ चूक हो रही है? जो ड्रग वहाँ पकड़ाया गया है, कोल्ड ड्रिंक सायरप और 2 तरह के सायरप है नेक्स्ट्रा डीएस करके, वो दोनों को तो बैन कर दिया गया है, क्योंकि उसमें डाइथिलीन ग्लाइकॉल ज़्यादा पाया गया था जांच करने के बाद। अभी उन चीज़ों के सैंपल उठा रहे हैं जो कफ सिरप दूसरे हैं, उसमें जांच होगी कि डाइथिलीन ग्लाइकॉल कितना है वो देखने के लिए। इस तरीके की जो भी दवाइयाँ हैं जो फिक्स डोज कॉम्बिनेशन है, उस पर लिखा हुआ आता है कि बिलो 4 साल के बच्चे को नहीं देना चाहिए, उस पर क्लियर कट मेंशन आता है। तो वो दवा उन 4 साल से नीचे वाले बच्चों को देना नहीं चाहिए। दवा बैन नहीं की गई है असल में, उससे ऊपर वालों को तो दी जा सकती है ना, इसलिए 4 साल के ऊपर के उस पर्टिकुलर फिक्स डोज कॉम्बिनेशन फेनिलेफ्रिन, पैरासिटामोल और सीपीएम। अगर बड़ी आसान भाषा में समझे कि जैसे आप ये जो ड्रग है, ये अलग अलग 3 ड्रग हमें नजर आ रही है, तो इसके ड्रग्स में नहीं, ड्रग्स की जो मात्रा है उसमें उसकी मात्रा ज्यादा होने की वजह से एक्सीपिएंट मिलाया गया था डाइथिलीन ग्लाइकॉल, उसकी मात्रा ज्यादा पाई गई, उसके कारण ये हादसा हुआ ऐसा बताया गया है, ऐसी जानकारी प्राप्त हुई है। जो कम मात्रा में होना चाहिए तो वो 4.something% था, जो अब की होना चाहिए 0.1% में होना। ठीक है मिथिलेश, इसलिए हादसा हुआ ऐसा बताया गया है। बिल्कुल ठीक है मिथिलेश, बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और बातचीत के लिए। ऋषु, आपका भी बहुत शुक्रिया। राजेश और शैलेंद्र, बहुत शुक्रिया सभी का जानकारी साझा करने के लिए। तो बहुत सावधान रहने की जरूरत है, जो एडवाइजरी जारी की गई है उसको आप फॉलो करिए। और साथ ही केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी ये कहा है कि 2 साल से भी कम उम्र के बच्चों को बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। आपके ऑर्गन्स बच्चों के जो है जल्दी से डेवलप नहीं होते हैं, ऐसे में आप कोई भी दवाई उन्हें नहीं दे सकते हैं। बड़ी खबर इस बीच आ रही है, कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत के बाद कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप बनाने वाली श्रीसन कंपनी पर सवाल उठ रहे हैं। तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले में जहां पर ये सिरप बन रहे थे, उस श्रीसन की तस्वीरें सामने आई हैं। फैक्ट्री का हालत देखकर नहीं लगता कि ये दवा की फैक्ट्री है। पहली बात तो ये देखिए, ये बड़ी सी फैक्ट्री, गंदगी का अंबार दिख रहा है। इसी कंपनी के बने कफ सिरप को पीने से छोटे बच्चों की मौत हुई है। तमिलनाडु के ड्रग इंस्पेक्टर ने कंपनी को नोटिस जारी किया है। कंपनी के गेट पर फिलहाल ताला नजर आ रहा है। तो ये है वो कंपनी, तस्वीरों में देखिए आप, जहां पर ये सिरप बन रही थी, कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप, जिसके पीने के बाद बच्चों के मौत के मामले सामने आ रहे थे। किडनी फेलियर की खबरें भी बच्चों में शिकायतें जो हैं मिल रही थी। और अब कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप बनाने वाली श्रीसन कंपनी पर सवाल उठ रहे हैं। यहां पर तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले में जहां ये सिरप बन रहे थे, उस श्रीसन की तस्वीर सामने आई है। ये देखिए, बड़े बड़े ड्रम आप देख पा रहे होंगे। फैक्ट्री की हालत देखकर नहीं लग रहा कि ये कोई दवा की फैक्ट्री है, क्योंकि जिस नीटनेस, जिस क्लीनलीनेस का ध्यान रखा जाता है दवाइयों को बनाने के दौरान,
वैसा कुछ भी यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। गंदगी का अंबार भी दिखाई दे रहा है, कचरा यहीं पर पड़ा हुआ है। इसी कंपनी के बने कफ सिरप को पीने से छोटे बच्चों की मौत हो गई। हालांकि तमिलनाडु के ड्रग इंस्पेक्टर ने कंपनी को नोटिस भी जारी किया है। कंपनी के गेट पर फिलहाल ताला लगा नजर आ रहा है। ये श्रीसन का आप बोर्ड भी देख पा रहे होंगे। फिलहाल दरवाजे पर ताला है और आप देखिए बड़े बड़े पाइपलाइंस पानी के